दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कैसे अपने ऑडियो क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो। एकदम बिल्कुल नॉइस नहीं आएगा। आप लोग आप एक यूट्यूबर हो, आप तो एक क्रिएटर हो, तो गाइस आप लोगों को इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। क्योंकि गाइस आप लोगों को बोल रहा हूँ, देखो एक क्रिएटर जब वीडियो बनाता है, जब आप लोगों को नॉइस आएगा तो गाइस मेरे आवाज़ में जब नॉइस आएगा आप लोगों को देखने की इच्छा होगी नहीं होगी, तो गाइस आप लोगों को जो ऑडियंस रिटेंशन कम जाएगा, ऑडियंस आपके वीडियो नहीं देखेगी, छोड़ के चले जाएगी। क्यों? आपका वॉइस क्वालिटी जो है एकदम बेकार है, नॉइस आ रहा है। आप लोग ऐसे बोल रहे हो तो गाइस बैकग्राउंड से बहुत सारा नॉइस आ रहा है, बहुत सारा ऐसे बात बोल रहा है। तो गाइस आप लोगों को एकदम जेन्युइन तरीके से आप लोगों को दिखा होगा। बड़े बड़े यूट्यूबर लोग भी नहीं बता पाएगा इस तरीका को। आप लोगों को इस वीडियो को जस्ट एंड तक देखना, एक भी पार्ट आप लोग स्किप करके मत देखना। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस उससे पहले मेरा नाम जान लो, मेरा नाम है बुबई, आप देख रहे हो MD विश्वजीत 5 चैनल में नहीं होता गाइस सब्सक्राइब कर दे। यहाँ पे आप लोगों को डेली यूट्यूब के रिलेटेड ऐसे ही अपडेट और टिप्स मिलती रहेगी और मिलता रहेगा। तो चलिए आप लोगों को बता देता हूँ कौन सा ऐसा ट्रिक है जिससे आप लोग जो है अपने वॉइस क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हो, एकदम ऑडियो क्वालिटी। ना ही आपके पास DSLR हो, ना ही आपके पास बुआ M1 माइक हो। तो गाइस चलो शुरू करते हैं। देखो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बड़े बड़े यूट्यूबर के। आप लोग वीडियो देखते हो, वीडियो देखने के बाद वो लोग क्या बोलते हैं, एक बुआ माइक आप लोग बाई कर लो, बहुत ही कम है। और गाइस मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे मेरे जैसे आप लोग एक क्रिएटर हो तो गाइस आप लोग समझ पाओगे यूट्यूब से आप लोग तो एक अर्निंग नहीं कर रहे हो, तो गाइस आपके पैसे से खरीदना होगा। तो गाइस आप लोग बहुत सोचोगे मैं ऐसा क्या काम करूं जिससे मैं पैसा भी ना खर्च हो, यूट्यूब से मनी भी नहीं आए, बट मैं वॉइस क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकूं। तो गाइस मैं हूँ, आप लोगों को दिखाऊंगा मेरे जैसा ही आप लोगों को वीडियो बना के दिखाऊंगा। देखो मैं अभी तक मैं यूट्यूब से अभी तक अर्निंग नहीं हो रहा है, और ना ही मेरे पास बुआ M1 माइक है, ना ही कैमरा है। तो गाइस आप लोगों को एकदम जेन्युइन दिखाऊंगा, आप लोगों को आपके तरह दिखाऊंगा, जिससे आप लोग जो है मोटिवेट हो सको। तो गाइस देखो बड़े यूट्यूबर बोलते कुछ कुछ बड़े यूट्यूबर, मैंने उसका वीडियो देखा, उसने बोलते बुआ माइक ले लो, आप लोग एक स्टूडियो में हो तो इको माइक जो स्टूडियो में लगाते हैं, जो आप लोग जानते होगे, नाम नहीं पता बट आप लोग जानते होगे किसके बात कर रहा हूँ। जैसे मैं बोल रहा हूँ उसका इको ना हो, इसलिए जो लगाता है स्टूडियो में जो भी होता है। ऐसा आप लोगों को ऐसा नहीं बोलूंगा, एकदम माइक के बिना आप लोगों को दिखाऊंगा। उसके आप लोगों को देखो मेरे यहाँ पे देखो एक हेडफोन है, तो गाइज मैं एक हेडफोन से वीडियो शूट कर रहा हूँ, और आप लोग जो हेडफोन की आवाज़ सुन रहे हो बहुत ही अच्छा आ रहा है क्या नहीं आ रहा है मुझे कमेंट करके बताना। और गाइज मैं जैसे ही इस हेडफोन को बंद कर देता हूँ, और तो गाइज मेरा वॉइस जो है एक नॉइस की तरह आएगी, आप लोगों को दिखाऊंगा लास्ट में। तो गाइज देखो आपके पास एक ईयरफोन है जो दो कान में लगाते हैं, आप लोग क्या करना, उसके लिए आप लोगों को एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी जिसका नाम है ओपन कैमरा। आप लोगों को बताया था जब मैं जेन्युइन माइक खरीदा था तब आप लोगों को दिखाया था ओपन कैमरा, और जो इस वीडियो को देख रहे हो ओपन कैमरा से ही शूट हो रहा है। ओपन कैमरा में एकदम नॉइस बिल्कुल भी नहीं आता है। आप लोग एक ईयरफोन या ब्लूटूथ हेडफोन लगा लो तो गाइस आपका नॉइस जो एकदम डाउन हो जाएगा। और गाइस आप लोगों को थोड़ा सा एडिट करना होगा, तभी आप लोगों को नॉइस है पूरा क्लियर हो जाएगी और आपकी वॉइस ज़्यादा आएगी। तो गाइस आप लोगों को कौन सा दो सेटिंग है ओपन कैमरा में आप लोगों को दिखाऊंगा। तो गाइस आप लोग साइड में देख सकते हो, यहाँ पे आप लोगों को जो ऑडियो सेक्शन है, यहाँ पे आप लोगों को जो मैंने टिक करके रखा है इस पे आप लोग क्लिक कर देना। और जिससे भी आप लोग ईयरफोन यूज़ कर रहे हो, जैसे मैं ब्लूटूथ कर रहा हूँ, आप लोग एक ईयरफोन करो, आप लोग बड़े बड़े जो हेडफोन होता है वो करो, तो गाइस बहुत ही अच्छा नॉइस है जिसके पास बुआ माइक नहीं है। और गाइस आप लोग देखो अभी दिखाता हूँ, जैसे मैं ब्लूटूथ ऑफ कर देता हूँ ऐसा कैसे आता है आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोग देखो मैं हेडफोन निकाल दिया, तो गाइस आप लोग अभी बोलो कैसा आ रहा है। तो गाइस बहुत ज़्यादा नॉइस आ रहा है क्या नहीं आ रहा है आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। और गाइस जैसे मैं हेडफोन में यूज़ करता कैसे आवाज़ आ रहा है आप लोगों को फिर से दिखाता हूँ। गाइस देखो फिर से मैंने ब्लूटूथ हेडफोन को जोड़ लिया, और अभी के वॉइस को देखो बहुत ही अच्छा दे रहा है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कौन सा जो साउंड है बेस्ट है। तो गाइस आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। और गाइस ऐसे ही छोटे मोटे आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, क्योंकि गाइस आप लोग भी जो यूट्यूबर बनना चाहते हो अच्छी अच्छी तरीके से आप लोगों को समझा देता हूँ। मैं जिस पोजीशन में हूँ उस पोजीशन से आप लोगों को बता रहा हूँ, आप लोग बहुत सपोर्ट करेगा तो गाइस मैं और भी नई नई तरीके से आप लोगों को सिखाऊंगा। और जो भी होता है देखो मेरे ब्लूटूथ मतलब
छूट गया, मैं यहाँ पे लगा था, तो गाइस इसे इग्नोर करो। और गाइस चलो आप लोग चैनल पे नहीं हो तो गाइस सब्सक्राइब कर देना, और पास में जब बेल आइकन है उसको भी दबा देना, क्योंकि गाइस यूट्यूब के रिलेटेड ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट और टिप्स मिलती रहती है इस चैनल पे, आप लोगों को बता दिया। तो चलिए फिर एक नई वीडियो पे आप लोगों को साथ मिलते हैं, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।